हेलो मिस्टर अमर, प्लीज पिक अप द कॉल। अमर जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर अमर। अमर जी, कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किए हैं। कृपया फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस्टर अमर, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो जी, प्लीज रिसीव द कॉल।